أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأحد الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الذي ذكره شرف للذاكرين وطاعته فوز للمطيعين وحمده عز للحامدين وشكره نجاة للشاكرين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أعني محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. عزیزان گرامی, ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ اے حضرت انسان, اگر تو میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہے, میری نعمتوں کی گنتی کرنا چاہے, تیرے حساب کرنے کا آلہ لاجواب ہو سکتا ہے؟ تیرا شمار کرنے والا کیلکولیٹر و کمپیوٹر عاجز آ سکتا ہے؟ میری نعمتوں کا احصاء و احاطہ تو نہیں کر سکتا, میری نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتا. مالک فرما رہا ہے کہ انسان جتنی بھی کوشش کر لے, وہ خدا کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتا. انہیں نعمات میں سے ایک نعمت زیارت امام حسین علیہ السلام ہے. سب سے پہلے میں لاکھ لاکھ شکر کرتا ہوں اس خالق کا کہ جس نے مجھ حقیر کو اس توسط سے, اس ذریعے سے کہ امام حسین ٹی وی کے وسیلہ سے آپ مومنین کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا شرف دیا, اور ساتھ یہ شرف دیا کہ اس بارگاہ, اس مقدس راستے, اس طریق الجنہ پہ میں مومنین کے سامنے حاضر ہو کے اس مشیِ مظلوم کربلا, اس اربعین کے لیے لوگوں کا یہ سفر, اور صرف سفر ہی نہیں بلکہ اس عبادت کو ظہور خلیفۃ اللہ تک, اس موضوع پہ میں آپ کے محضر میں کچھ گزارشات پیش کروں, تو خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہمیں یہ ایک موقع دیا کہ ہم مظلوم کربلا کی اس مشی میں شریک ہوں, مظلوم کربلا کی زیارت کے لیے ہم اپنے قدم بڑھائیں. چونکہ زیارت امام حسین علیہ السلام جو ہے, یہ مشی مظلوم کربلا جو ہے, یہ طریق الجنہ جو ہے جس پہ اس وقت میں موجود ہوں, حقیقت میں یہ امام زمانہ علیہ السلام کا راستہ کہا جا سکتا ہے, کیونکہ زمانے کے امام امام حسین علیہ السلام سے جدا نہیں ہیں. پیغمبر اسلام نے فرمایا, اولنا محمد, آخرنا محمد, اوسطنا محمد و کلنا محمد, ہم سارے کے سارے محمد ہیں. تو اس ذیل میں مظلوم کربلا جناب امام زمانہ علیہ السلام سے جدا نہیں ہیں, اور ویسے بھی یہ سفر عشق, مشی مظلوم کربلا کی بارگاہ میں لوگوں کا جانا, یہ سفر کرنا حقیقت میں جناب امام زمانہ علیہ السلام کی طرف بڑھتے ہوئے قدم ہیں. کہا کرتا ہوں کہ یہ اربعین پہ لوگوں کی خدمت, لوگوں کا خلوص, لوگوں کا یہ مشی کر کے جانا جس میں بچے, مستورات, بزرگ, جوان سارے شامل ہوتے ہیں, یہ امام زمانہ علیہ السلام کی حکومت کی ایک جھلک ہے کہ جب زمانے کے امام تشریف لائیں گے اور امام علیہ السلام کی حکومت کا اگر مشاہدہ کرنا ہو تو کیسے لوگ امام کی بارگاہ میں جوک در جوک بڑھ کے جائیں گے, کیسے امام کی زیارت کا شوق رکھیں گے. تو وہ یہ اربعین ہمیں بتاتا ہے کہ جس طرح لوگ جوک در جوک چل کے
इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए बढ़ते हैं, इमाम हुसैन के इस तरीक़ुल जन्नह पे चलते हैं। इसी तरह जनाब इमाम ज़माना के ज़हूर के वक़्त भी इमाम की ज़ियारत के लिए हर इंसान ऐसे बढ़ेगा। ये एक झलक है इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर की। और मोमिन की निशानियों में से निशानी है कि मोमिन अरबईन की ज़ियारत करता है। पांच निशानियाँ हमारे तक पहुंची हैं कि मोमिन एक दिन में 51 रकत नमाज अदा करता है, दाएं हाथ में अंगूठी पहनता है, ज़ियारत अरबईन तर्क नहीं करता, सजदा खाके शिफा पे करता है, और पांचवी निशानी के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बुलंद आवाज़ से पढ़ता है। ये मोमिन की निशानियां हैं। इन्हीं निशानियों में से ज़ियारत अरबईन है, और ज़ियारत अरबईन पे सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि मलाइका भी हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में तशरीफ़ लाते हैं, और एक दो नहीं 70,000 मलाइका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम में मौजूद होते हैं कि जो आने वाले ज़ायरीन का इस्तकबाल करते हैं, ज़ायरीन के लिए दुआगो रहते हैं। और हमारी सही रिवायात बताती हैं कि अंबिया भी ज़ियारत इमाम हुसैन का शौक़ रखते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए अंबिया भी खुदा से इजाज़त तलब करते हैं, इज़्न लेते हैं कि हमें इज़्न दिया जाए, हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए जाना चाहते हैं। ज़ियारत इमाम हुसैन जिसकी इतनी बरकात है कि इमाम हुसैन की ज़ियारत पे जाने वाले की उम्र दराज हो जाती है, रिज्क में इजाफा हो जाता है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत पे जाने से परेशानियाँ दूर होती हैं, हर रास्ते की परेशानियाँ, ताआब, मशाकिल, ये इंसान के दरजात बुलंद करते हैं। जिस तरह हमारे पाकिस्तान में अब ज़ायरीन के लिए मशाकिल हैं कि ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मशी के लिए ताब कर रहे हैं, मुश्किलात से गुज़र रहे हैं, मुश्किल से ज़ियारत इमाम हुसैन को पहुंच रहे हैं, तो ये ताब उनके दरजात बुलंद कर रही है, उनका मकाम बढ़ रहा है, उन्हें सवाब ज़्यादा मिलेगा। अभी तो कुछ इतनी मशाकिल नहीं है, कोई ना कोई सूरत हाल निकल आती है कि ज़ायर इमाम हुसैन के हरम तक पहुंच जाता है। वो वक्त भी था जब लोगों को अपने हाथ कटवा के ज़ियारत इमाम हुसैन पे जाना पड़ता था। ज़ियारत इमाम हुसैन हकीकत में बैअत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है। ज़माने के इमाम की बैअत का वाज़ह मिस्ताक ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, और वो भी ज़ियारत अरबईनिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के शौक़ में जो भी बाहर निकलता है, ज़ियारत के कसद से चलता है, उसका कदम उठाना नेकी है, और सिर्फ नेकी ही नहीं बल्कि गुनाह भी बख्श दिए जाते हैं, गुनाह भी माफ़ कर दिए जाते हैं। रिवायात बताती हैं कि इंसान जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते पे चलता है, मशी करता है, ज़ियारत के लिए जाता है, तो उसके गुनाह पुल का काम करते हैं कि जिस तरह वो पुल को अबूर करता है, इसी तरह वह शख्स, वह इंसान अपने गुनाहों को अबूर करके इमाम हुसैन की बारगाह में पहुँचता है, हत्ता कि उसके ज़िम्मे कोई गुनाह बाकी नहीं होता, नेकियां उसका मुकद्दर बन जाती हैं, उसे बहिश्त की बिशारत दी जाती है। महशर का मैदान होगा, जनाब इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत है, मौला फरमाते हैं कि महशर का मैदान होगा, एक मुनादी निदा देगा, ऐन ऐन ज़व्वारुल हुसैन, कहाँ हैं मज़लूम करबला के ज़व्वार, कहाँ हैं इमाम हुसैन की मोहब्बत में ज़ियारत करने वाले। तो एक गिरोह खड़ा होगा,
और कहेगा नहनु जब्बारुल हुसैन, हम हैं मज़लूम करबला की ज़ियारत करने वाले, हम हैं ज़ायरीन इमाम हुसैन। तो उस वक़्त मुनादी निदा देगा कि अल्लाह तुम्हें यह चीज़ अता फरमा रहा है कि तुम अहले माशर पे निगाह करो और जिसकी चाहते हो शफाअत करो। अल्लाह ने तुम्हें ज़ियारत इमाम हुसैन का ये इवज़ दिया है कि जन्नत तुम्हारा मुकद्दर बन चुकी और जिसकी चाहते हो शफाअत करके साथ जन्नत ले जाओ। इतना ही नहीं बल्कि सही रिवायात में यह भी बयान किया गया कि ज़ियारत मज़लूम करबला करने वाले ज़ायर को अल्लाह ये इख्तियार अता फरमाएगा कि वो चार ऐसे लोगों की शफाअत करे कि जिन पे जहन्नम वाजिब हो चुकी। जब वो शफाअत करके लेके जाने लगेगा, मलक कहेंगे कि या अल्लाह ये तो वो लोग हैं जिन पे जहन्नम वाजिब हो चुकी थी। तो खालिक कायनात फरमाएगा हाँ ये वो लोग थे, लेकिन मैंने इस ज़ायर इमाम हुसैन के सदके इन पे जहन्नम का अजाब ख़त्म कर दिया, मैंने इनका मुकद्दर जन्नत करार दे दी। मलाइका शौक़ ज़ियारत रखते हैं। रिवायत बताती है कि जब कोई ज़ायर अपने घर से ज़ियारत इमाम हुसैन के कसद से निकलता है तो अल्लाह के मलाइका उसे घेरे में ले लेते हैं। वह बंदा ज़ियारत इमाम हुसैन के कसद से चलता है, यह मलाइका उसके गिर्द हाला बांधे होते हैं, उसका इहाता किए होते हैं। वह बंदा मलाइका के दरमियान चल रहा होता है, मलाइका उसकी हिफाजत फरमाने वाले होते हैं। जब यह शख्स इमाम हुसैन के हरम में पहुंच जाता है, ज़ियारत इमाम हुसैन कर लेता है, तो मलाइका अर्ज करते हैं या अल्लाह अब हमारे लिए क्या हुक्म है। तो आवाज़ कुदरत आती है, ओ मेरे मलाइका तुम इस बंदे के साथ साथ रहो और जो भी ये आमाल सर अंजाम दे रहा है तुम उसके साथ आमाल अंजाम दो, इसके आमाल में शरीक रहो। अमल यह करेगा साथ अमल तुम बजा लाओगे, मैं खालिक अकबर तुम्हारे आमाल का सवाब इस ज़ायर इमाम हुसैन के नाम आमाल में दर्ज कर दूंगा। जब वो ज़ियारत कर लेता है, मलाइका फरमाते या अल्लाह अब क्या हुक्म है, हम इसके साथ साथ इसके आमाल में साथ रहे हैं। अब तो ये बंदा घर की तरफ वापस जा रहा है, मालिक फरमाता तुम इसके साथ इसके घर तक पहुंच जाओ। जब वो लौट जाता है तो उस वक़्त मलाइका कहते हैं अब क्या हुक्म है, आवाज़ कुदरत आती है कि बाकी ज़िंदगी इसके साथ रहो, आमाल में शरीक रहो, तुम्हारे आमाल इसके नाम आमाल में लिखे जाते रहेंगे। हत्ता कि वो बंदा दुनिया से चला जाता है, फौत हो जाता है। मलाइका अर्ज करते हैं या अल्लाह तूने हमें खल्क फरमाया, हम इसके साथ गए, इसके आमाल में शरीक रहे, अब तो ये इस दुनिया में बाकी नहीं, अब क्या हुक्म है। आवाज़ कुदरत आती है कि चूँकि मैंने तुम्हें खल्क किया है ज़ायर इमाम हुसैन के सदक़े, इसकी कब्र को तुम्हारे लिए काबा करार दे रहा हूँ, कयामत तलक बैठ के इसके लिए इस्तग़फ़ार कर। ज़ायर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए इस्तग़फ़ार करते रहो, कयामत तलक इस्तग़फ़ार होता रहे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत आमाल में इस तरह निखार पैदा करती है कि इंसान को अपने आमाल पसंद आना शुरू हो जाते हैं, उसके गुनाह ऐसे ख़त्म होते हैं जैसे खुश्क लकड़ी को आग ख़त्म कर देती है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत जिसकी अंबिया ख्वाहिश करते हैं,
जिसकी मलाइका ख्वाहिश करते हैं, जिसकी कोशिश हर इंसान करता है, वो ज़ियारत है कि जिसके असरात इंसान पे ज़ाहिर होते हैं। अगर कोई आम बंदा किसी इत्र की दुकान में चला जाए, किसी परफ्यूम वाले के पास थोड़ी देर बैठ जाए, तो उससे इत्र की खुशबू आने लग जाती है, उससे मुख्तलिफ किस्म की खुशबूएं आने लग जाती हैं। ये तो दुनिया के इत्र हैं, दुनिया के परफ्यूम हैं, कि इंसान अगर कुछ वक़्त वहाँ पे गुजार लेता है तो उससे खुशबू आने लग जाती है। फिर इंसान को ऐसा होना चाहिए कि इंसान जब ज़ियारत मज़लूम करबला करे तो फिर उससे भी खुशबू आनी चाहिए। ज़ियारत सिर्फ जिस्मानी तौर पे जाके आज़ा और जवाहर ज़रिए अक़दस से मस्त करने का नाम नहीं, बल्कि रूह की तहारत का नाम ज़ियारत इमाम हुसैन है। अगर हम अपनी रूह को पाक कर लेंगे, सही माना में ज़ियारत इमाम हुसैन कर लेंगे, तो यकीनन हम अपने आप को इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए तैयार कर रहे हैं। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम हमें ऐसा देखना चाहते हैं जैसे मज़लूम करबला शब आशूर अपने असहाब देख रहे थे। इमाम ज़माना अज़ल्ला ताला जफ़ारा जहु शरीफ हमें उस मकाम व मर्तबे पे देखना चाहते हैं। हमारे आमाल इमाम के सामने पेश किए जाते हैं, कभी इमाम हमारे आमाल देख के खुश हो जाते हैं, और कभी वह मज़लूम इमाम जो पर्दे गैबत में बैठ के मज़लूम करबला के मसाइब पे गिरिया कर रहे हैं, वो हमारे आमाल देख के मज़ीद गिरिया करने लगते हैं, गिरिया बढ़ जाता है। क्यों? इमाम चाहते हैं ये तो मेरा चाहने वाला है, ये तो मेरा मुहिब है, इसके नाम आमाल में तो कितनी नेकियां आ रही थी, न जाने आज इसे क्या हो गया कि इसके ऐसे आमाल मेरे सामने आ रहे हैं कि मैं ज़माने का इमाम इसके आमाल पे गिरिया कर रहा हूँ। ज़माने के इमाम का हक ज़माने पे होता है। हमारे इमाम पर्दे गैबत में हैं, लेकिन उनका हक हमारी गर्दन पे बाकी है। इमाम हमारे से कुछ चाहते हैं, कोई मुतालिबा है इमाम का। उन हकूक में से एक हक ज़ियारत इमाम हुसैन है, कि जब हम ज़ियारत मज़लूम करबला करते हैं तो ज़माने के इमाम के हकूक में से हम हक अदा कर रहे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, ये दो वो हस्तियें हैं कि मज़लूम करबला के मुंतकिम इमाम ज़माना हैं। अभी हम करबला जाते हैं, ज़ियारत मज़लूम करबला करते हैं, तो सुर्ख अलम इमाम हुसैन के गुंबद पे लगा है। ये मुहर्रम और सफ़र के लिए अभी काला कर दे, नहीं तो सुर्ख रहता है। सुर्ख क्यों है? इसलिए कि ये वो मज़लूम हैं जिनका इंतकाम अभी बाकी है, जिनका इंतकाम लेने वाला अभी पर्दे गैबत में बैठा है। जब वो तशरीफ़ लाएगा और इंतकाम आके लेगा। रिवायात बताती हैं कि जब इमाम अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा तो इमाम अलैहिस्सलाम करबला आएंगे। करबला आएंगे तो क्या करेंगे? मज़लूम करबला को जब सलाम करेंगे तो मज़लूम करबला के ज़रिए अक़दस से दो हाथ बुलंद होंगे, हाथ खाली नहीं होंगे, बल्कि उन हाथों में मज़लूम करबला का सग़ीर होगा, जिसे देख के आपके और मेरे इमाम फरमान बेअय्यज़म्बिन को इसे किस जुर्म में कत्ल किया गया, फिर इमाम इंतकाम लेंगे। तो हमें ऐसा बनना चाहिए कि ज़ियारत इमाम हुसैन पे जब हम जाएं तो हम इतने तब्दील हो जाएं कि ज़माने के इमाम के लिए हम अपने आप को तैयार कर दें।
कि जब इमाम का ज़हूर हो तो हम भी इमाम की फ़ौज में शामिल हो सकें। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की ज़ियारत का शर्फ अल्लाह हमें अता फरमाए। अंबिया ज़ियारत मज़लूम करबला के लिए अल्लाह से इज़्ज़त मांगते हैं और आते हैं ज़ियारत मज़लूम करबला के लिए। सबसे पहला ज़वार जो कब्र जनाब इमाम हुसैन का है वो जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी है। और जाबिर ज़ियारत कर ही रहा था कि मज़लूम करबला की मुसाफिर शाम बहन आके मज़लूम करबला की ज़ायरा बने, अहले बैत आके ज़ायर मज़लूम करबला बने। अल्लाह ने वो मकाम व मर्तबा अता फरमाया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो अजीम इमाम हैं कि जिनको अल्लाह ने इतनी फजीलत दी है, इतनी किसी इमाम की ज़ियारत की फजीलत नहीं जितनी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की फजीलत है। एक एक कदम पे हज मकबूला और उम्र मकबूला का सवाब ज़ायर के नाम आबाल में लिखा जा रहा है। ज़ायर इमाम हुसैन वो खुश नसीब है कि जिसको महशर के मैदान में देख के अहले महशर तमन्ना करेंगे, काश कि मैं ज़ायर इमाम हुसैन होता, काश मैंने ज़ियारत इमाम हुसैन की होती। आपके और मेरे सादिक इमाम की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ और अर्ज़ करता है, मौला मैंने सुना है कि जो बंदा भी ज़ियारत इमाम हुसैन करता है अल्लाह उसे हज मकबूला और उम्र मकबूला का सवाब अता फरमाता है, मौला ये सच है? आपके और मेरे सादिक इमाम फरमाते हाँ सच है। उसका ताज्जुब बढ़ा, कहते हैं मौला ज़ियारत एक और सवाब हज उम्र का। आपके और मेरे इमाम फरमाते हैं कि वो ज़ियारत एक करें अल्लाह उसके नाम आमाल में 7 हज मकबूला और 7 उम्र मकबूला का सवाब लिख देता है। तज्जुब बड़ा, मौला 7? इमाम फरमाते हैं नहीं 7,000। तज्जुब में इजाफा हुआ, मौला 7,000? इमाम फरमाते हैं नहीं 70,000। मौला 70,000? फरमाया नहीं 7,00,000। मौला 7,00,000? फरमाया नहीं 70,00,000। अब तज्जुब की इंतहा हो गई, मौला 70,00,000? तो इमाम फरमाते नहीं, जो कदम उठाएगा वो हज मकबूला, जो कदम रखेगा वो उम्र मकबूला का सवाब पाएगा। तो कितने खुश नसीब हैं ज़ायरीन मज़लूम करबला के जो बसरा से, नजफ से, मुख्तलिफ शहरों से करबला की तरफ चलते हैं और हर हर कदम पे नेकी मिल रही है, हर हर कदम पे गुनाह माफ़ हो रहा है, हर हर कदम पे हज जो उम्र का सवाब नामे आमाल में लिखा जा रहा है। ये अरब यकम सफ़र को जब मशी शुरू करते हैं तो सबसे पहले जो मशी शुरू की जाती है उसका उन्वान है मिनल बहरे इला नहर, यानी समंदर से कत्लगाहे इमाम हुसैन की तरफ मशी। अलम लिए होते हैं, उस अलम पे तहरीर होता है कि ये मशी मिनल बहरे इला नहर है, ये मशी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते पे जो चल रहा है ये इसका चलना समंदर से नहर की जगह तक है। समंदर चूँकि बसरा में है और वो बसरा से चलते हैं तो उनका पहला वफद यकम सफ़र को निकलता है और इसी तरह मुख्तलिफ वफूद निकलते हैं जो मशी करते हुए मज़लूम करबला के मक्तलगाह तक पहुँचते हैं। तो कहा करता हूँ कि यह चलना, ये मशी, ये इमाम हुसैन के रास्ते पे जो अभी आपको नज़र भी आ रहा होगा, यह चलना इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के रास्ते के चलने के मुतरादिफ है। जो बंदा भी ज़ियारत इमाम हुसैन पे जाता है गोया वो बेअत इमाम ज़माना कर रहा है। तो बहुत करीबी ताल्लुक है ज़ियारत इमाम हुसैन, ज़ियारत अरबाइनिया का और ज़हूर इमाम ज़माना का।
फ़र्क इतना है कि मजनू में करबला वो हस्ती हैं कि जो करबला में मकतूल हुए हैं, और इमाम ज़माना वो हैं कि जो आके मुंतकिम होंगे, जो आके बदला लेने वाले होंगे। कत्ल इमाम हुसैन का बदला, कत्ल जनाब अली असगर का बदला, जनाब अली अकबर का बदला, आकाज़ादियों की चादरों का बदला, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम वो जो परदे गैबत में बैठ के आज भी गिरिया फरमा रहे हैं। आपको और मुझे चाहिए कि हम इमाम के सामने जो हमारे आमाल पेश किए जाते हैं उनको इतना मुरतब करके पेश करें कि जब हमारे नाम आमाल में ज़्यारत इमाम हुसैन हो तो उसके बाद हमारे नाम आमाल में गुनाह बाकी ना रहे। चूँकि जब भी इंसान ज़्यारत करता है तो उसके सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। मुनादी निदा देता है कि अब तू दोबारा से ज़िंदगी शुरू कर रहा है। अल्लाह ने इमाम हुसैन के इस ज़्यारत के बस तेरे गुनाह माफ़ फरमा दिए, अब तेरी नई ज़िंदगी का आगाज़ हो रहा है। अब इस ज़िंदगी को ऐसे गुजार कि तेरी वो ज़्यारत भी बच जाए, तेरे आमाल से, तेरे अफ़आल से पता चले कि ये ज़ाहिर मज़लूम में करबला हो गया है। ना, ना, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो अजीम मकाम व मर्तबा है कि इमाम हुसैन की ज़ियारत नूर है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़ाहिर ज़ियारत के वक़्त मुनव्वर हो जाता है। पैगम्बर इस्लाम ने फरमाया है
इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजात, के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हिदायत का चराग हैं। यानी जो भी इमाम की बारगाह में आता है तो इमाम अलैहिस्सलाम उसे नूर हिदायत अता फरमाते हैं और वो इस नूर से मुनव्वर हो जाता है। और फिर फरमाया सफीनतुन नजात है, यानी जो भी इमाम हुसैन की किश्ती में सवार हो गया वो निजात पा गया। सिर्फ इतना ही नहीं, आपके और मेरे सादिक इमाम से एक बंदे ने सवाल किया, मौला क्या आप सारे अहले बैत जो हैं वो मिसबाहुल हुदा नहीं हैं, क्या आप सब हिदायत की कश्ती नहीं हैं? तो सादिक इमाम फरमाते हैं कि हाँ, हम सारे इमाम हिदायत के चराग हैं, जो भी हमारे पास आए हम उसे हिदायत देते हैं और जो भी हमारी किश्ती में सवार होता है हम उसे निजात दिलाते हैं। तो कहते हैं मौला फिर पैगंबर इस्लाम ने फर्दन फर्दन आप सब आइम्मा के लिए किसी का नाम लेके क्यों नहीं कहा सिवाय मज़लूम करबला के? तो आपके और मेरे सादिक इमाम फरमाते हैं कि हाँ, हम सब हिदायत के चराग भी हैं, निजात की किश्ती भी हैं, लेकिन इमाम हुसैन की किश्ती औसा व असरा है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की किश्ती वसी है, जो भी आए ये उसे निजात दिला देती है, बहुत वसअत है इसमें, और असरा है, बहुत जल्द निजात दिलाने वाली है। कहा करता हूँ इतनी जल्द निजात दिलाने वाली है कि हुर जैसा आए फौरन निजात मिल जाती है, वह बेकल्बी जैसा आए फौरन निजात मिल जाती है, जुहैर इब्ने कैन जैसा रास्ते में मिले फौरन निजात मिल जाती है। इमाम हुसैन की ज़ियारत अजर रिसालत है, जो बंदा भी अजर रिसालत अदा करना चाहता है उसे चाहिए कि मज़लूम करबला की ज़ियारत करे। जैसे मज़लूम करबला की ज़ियारत करेगा गोया उसने अजर रिसालत अदा कर दिया है। पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं कि जो बंदा भी मज़लूम करबला की ज़ियारत करता है वो मुझे मकरूज़ कर देता है, उसका कर्ज मेरे ज़िम्मे हो जाता है। तो सादे को अमीन रसूल जब कर्ज की जिम्मेदारी ले रहे हों तो यकीनन इंसान जो ज़ियारत मज़लूम करबला करता है, इमाम हुसैन के रास्ते पे चलता है, मशीह मज़लूम करबला करता है, हराम इमाम हुसैन तक पहुंचता है, तो वो पैगंबर इस्लाम को मकरूज़ कर रहा है। और क़यामत में जब वो कहे या रसूल अल्लाह मेरा कर्ज अदा कीजिए, तो कायनात के रसूल पूछेंगे तो क्या लेना चाहता है? अब चाहे वो जन्नत मांग ले, जन्नत तो उसका मुकद्दर ठहरी ही ठहरी है क्योंकि वो ज़ाहिर इमाम हुसैन है, तो फिर उसे हक है, कह सकता है या रसूल अल्लाह मैं अपना कर्ज अदा करने के लिए, मैं जो आप मेरे मकरूज़ हैं जो आप कर्ज़ अदा करेंगे उसके एवज मैं इन लोगों की शफाअत चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ ये मेरे साथ जन्नत में चले। कह सकता है मैं चाहता हूँ मेरा दर्जा जन्नत में बुलंद हो जाए, तो बुलंद हो जाए। ज़ियारत इमाम हुसैन नेमत उज़्मा है, ज़ियारत इमाम हुसैन करने वाला पैगंबर इस्लाम व जनाब सैयदा ज़हरा की दुआएं लेने वाला हो जाता है। कहा करता हूँ फ़ख्र किया करें अपने पे कि अल्लाह ने हमें मुहिब्बे अहले बैत बनाया है। जनाब सैयदा ज़हरा की दुआ और पैगंबर इस्लाम की बिशारत का नाम कौम शिया है, और फ़ख्र किया करें कि अल्लाह ने हमें शिया बना के मुहिब्बे अहले बैत बनाया, और इससे बढ़ के कि अल्लाह ने हमें ज़ाहिर मज़लूम करबला बनाया है। बहुत खुशकिस्मत हैं वो लोग जो ज़ियारत मज़लूम करबला के लिए जा रहे हैं, पहुँचेंगे, पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, और वो
जो कोशिश के बावजूद ज़ियारत मज़लूम करबला पे नहीं पहुंच पाए, उनके लिए दुआ है कि खुदा उन्हें जल्द अज जल्द मज़लूम करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़ाहिर सिर्फ़ मज़लूम करबला का मेहमान नहीं होता, हकीकत में देखा जाए तो वो अल्लाह का मेहमान ठहर जाता है। उसकी मेज़बानी दस्तरखान अहले बैत से होती है, उसकी मेज़बानी आकाजादी की दुआओं से होती है, उसकी मेज़बानी वसअत रिज़्क़ से होती है, उसकी मेज़बानी तूल उम्र से होती है, उसकी मेज़बानी इस्तिजाबत दुआ से होती है। पैगंबर इस्लाम मज़लूम करबला को अपनी आगोश में लिए बैठे थे और फरमाने लगे कि अल्लाह ने मेरे बेटे हुसैन को चंद चीज़ें वह दीं जो मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा को भी नहीं दी। असाब ने कहा, या रसूल अल्लाह कौन सी हैं? फरमाया कि अल्लाह ने मेरे बेटे मज़लूम करबला को ज़ुर्रियत इमामत इन में करार दे दिया है, ये फ़ख्र दिया है कि इमाम हुसैन से नौ इमाम हैं। फिर फरमाया कि अल्लाह ने मज़लूम करबला को जिस जगह दफन किया जाएगा, जो गुम्बद बनेगा, इस्तिजाबत दुआ को, दुआ की कबूलियत को गुम्बद मज़लूम करबला के नीचे रख दिया है। फिर फरमाया कि अल्लाह ने इमाम हुसैन की खाक में शिफा को रख दिया। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम जब किसी को हदिया भेजते तो साथ खाके शिफा, खाके करबला भेजा करते थे, अपने सामान में भी खाक रखा करते थे। मौला से पूछा, मौला ये क्यों? तो इमाम फरमाते हैं, इससे माल की हिफाजत होती है। और सबसे पहली तस्वीर जो खाके शिफा की बनाई है, पड़ी है, वो जनाब सैयद साजिदीन ने पड़ी है। और रिवायात बताती हैं कि जो बंदा भी खाके शिफा की एक तस्बीह पढ़ता है, आम 70 तस्बीहों जितना सवाब उसके नाम आमाल में दर्ज कर दिया जाता है। फिर फरमाया कि खाके मज़लूम करबला पे सजदा जो मोमिन की अलामत है, सबसे पहला सजदा खाके शिफा पे सैयदुस्साजिदीन ने किया है। कहा करता हूँ के करबला की वो खाक के जब वो खाक के शफा बनी है, जब उसमें खून मज़लूम करबला मिला है, तो उस वक़्त का पहला साजिद सैयदुस्साजिदीन है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन पहले साजिद खाक के शफा है। खाक के शफा जिसको मज़लूम करबला के कदमों की वजह से अल्लाह ने ये फ़ख्र दे दिया कि उस खाक में, उस तुर्बत में अल्लाह ने शिफा को रख दिया, अजर व सवाब को रख दिया। तो ज़ाहिर मज़लूम करबला इमाम ज़माना की बैत में होता है, पैगंबर इस्लाम को मकरूज़ करता है, दुआ जनाब सैयदा ज़हरा का वसीला बन जाता है। कहा करता हूँ कि जो भी ज़ाहिर मज़लूम करबला है, वो हकीकत में इमाम ज़माना तक पहुँचने का वसीला बना रहा है, इमाम ज़माना की फ़ौज में शामिल होने का वसीला इमाम हुसैन को बना रहे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जिन्हें अल्लाह ने वो मकाम व मर्तबा व मंजिलत अता की कि ना इनसे पहले किसी को मिली, ना इनके बाद किसी को मिली। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम में जो मुश्तरक चीज़ है, जो एक जैसी है, वो ये है कि वह इमाम भी ज़ालिम के ख़िलाफ़ खड़े हुए और हमारे ज़माने के इमाम भी ज़ुल्म व ज़ालिम के ख़िलाफ़ जिहाद करेंगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा कि यजीद मैं हुसैन तेरी बैत नहीं करता, बल्कि क्या फरमाया कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं कर सकता। तो मुझ जैसे से मुराद
सिर्फ इमाम हुसैन की ज़ात गरामी नहीं बल्कि इमाम ज़माना भी हैं, कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम भी किसी ज़ालिम की बैत नहीं करेंगे। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम भी इमाम हुसैन की तरह डट जाएंगे और जुल्म का भी मुकाबला करेंगे, ज़ालिम का भी मुकाबला करेंगे और फिर हक को पूरी कायनात पे फैला देंगे, अदल अमन कायम कर देंगे। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पर्दे गैबत में बिठा के शैतान को छूट दे दी है कि ए इब्लीस तू जितना चाहता है ना, कि इब्लीस तू जो चाहता है कर ले, लेकिन मेरा हादी मौजूद है, हादी हिदायत करता रहेगा, उसका काम हिदायत करना है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत वो अज़ीम मकाम व मर्तबा है। दो मकामात ऐसे हैं जहाँ पे मुसलमान जमा होते हैं, एक अरफात और दूसरा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। अरफात के मैदान में जब हाजी जमा होते हैं, इधर अरफा के दिन इमाम हुसैन के हरम में, बैनुल हरमैन में जो जमा होते हैं, करबला में जो जमा होते हैं, तो अल्लाह सबसे पहले अपनी नज़र रहमत ज़ाहिर मज़लूम करबला पे डालता है, फिर अरफात के मैदान में मौजूद हाजियों पे डालता है। दुआ है खुदावंद मुताल हमें सही मानों में ज़ाहिर मज़लूम करबला बनने की तौफीक अता फरमाए, और जो मोमिनीन हसरत लिए बैठे हैं करबला नहीं पहुंच पा रहे, खुदा उन्हें मज़लूम करबला के सदक़े में करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए। इंशाअल्लाह आप सब की तरफ से हम यहाँ नायब ज़ियारत होंगे और दुआगो हैं कि दुनिया के जिस जिस कोने से ज़ायरीन मज़लूम करबला आए हैं, खुदा उनकी ज़ियारत कबूल करें, और जो हसरत रखते हैं उन्हें जल्द अज जल्द ज़ाहिर मज़लूम करबला बना के ये शर्फ़ ज़ियारत मज़लूम करबला अता फरमाए। और खुदा जनाब इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर पुरनूर में ताजील फरमाए, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की मईयत में इमाम के साथ हमें ज़ियारत मज़लूम करबला नसीब फरमाए। दुआ है खुदावंद मुताल जनाब इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के अवान व अंसार में हमें शामिल फरमाए। दुआ है खुदावंद मुताल हमारी गुनहगार आँखों को इमाम ज़माना की ज़ियारत नसीब फरमाए। और दुआगो हैं आप सब के लिए, इस टीवी चैनल के लिए और इनके तमाम अराकीन के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।